पासे मिठाई वंडी जा रही है। ओए हार जीत नूं गोली मारो, गल ये करो कि इंडिया का पटाखा किस गल तो पिया है जी। हालांकि इस टीम दी ते ब्रेकां ही नहीं सी हैगियां। ओ मेरे कोल पुछ, ब्रेका नहीं सी है इसलिए तो कंध च वजी है। सही गल है यार, बंदा जिन्ना गरूर करे फिर ओनी भुख लगदी है। ਇਹਦੀ मिसाल सुन के मेरा दिल करता है टिंड ते पाइया देसी घ्यो ला दिया, मगर मेजबान होने के नाते मैं हाथ नहीं गंदे करना चाहता। तू दस देखो जी, जेड़ा बंदा मुंह उत्ते करके थुकेगा ओदे ते फिर बारिश ते पैनी है। हुण मेरी मिसाल सुन के तू कहेंगा जी टिंड कर दईए ते करा दे भाई। जिस टीम की अज टिंड हुई है मैं भी तो उस टीम च खेडदा रहा। तेजाबी टोटे हुण तेज